हेलो दोस्तों, मैं हूं ज्ञान और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आपको फेसबुक के अंदर कोई रील्स वीडियो में इस तरह की प्रॉब्लम आ रही है, दिस रील्स है ये नो साउंड, इस तरह की प्रॉब्लम देखने को मिल रही है। इसमें दिखाया जाता है ऑडियो माई बिकम अनअवेलेबल बिकॉज ऑफ म्यूजिक राइट चेंज और अदर इशू। अगर आपको इस तरह की प्रॉब्लम आती है तो इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक कर सकते हैं, वीडियो एंड तक बने रहे। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं वीडियो को। जैसे आप फेसबुक में जाते हैं और यहाँ पर अगर आप जो है कोई रील्स वीडियो को देखते हैं और उस रील्स वीडियो में अगर आपको इस तरह की प्रॉब्लम आती है, मतलब उसका साउंड नहीं आता, दिस रील्स है ये नो साउंड, मतलब ये जो है इसमें जो है साउंड नहीं है, अनअवेलेबल है साउंड। दिखाई दे रहा ऑडियो माई बिकम है अनअवेलेबल बिकॉज ऑफ म्यूजिक राइट्स या चेंज और अदर इशू, या तो कोई अदर इशू की वजह से, या फिर जो है होता क्या है इसमें जो है जैसे फेसबुक के अंदर जितने भी म्यूजिक है उनका जो है उसके पास अधिकार होता है। अब अगर आप जो है फेसबुक के अंदर से कोई भी जो म्यूजिक है उसको अगर आप यूज करते हैं ना तो उसमें आपको इस तरह की प्रॉब्लम नहीं आती। लेकिन अगर आप अदरवाइज जगह से कहीं और से जो है कोई म्यूजिक है जिसको जो है साउंड लगा के वीडियो में और उसको जो है क्रिएट करते हैं, उसके बाद इसमें डालते हैं और इसके बाद जो उसका अधिकार नहीं होता कोई म्यूजिक का, इस वजह से रिमूव हो जाता है। क्योंकि होता क्या है कि इसके पास जो है फेसबुक के पास जो है जो भी म्यूजिक है ना उनका जो है इसके पास अधिकार रहता है, लाइसेंस रहता है। और ये लाइसेंस अगर जो है जैसे टाइम पीरियड होता है इनका, जैसे 5 साल 10 साल का, और अगर इसके अंदर जो है जैसे 5 साल पूरे हो जाता है और ये जो है टाइम पीरियड एंड हो जाता है तो इसके बाद भी ऑटोमेटिकल सॉन्ग जो है रिमूव हो जाता है, अधिकार जो है हट जाता है फेसबुक टीम के पास उसका। तो भी इसकी वजह से भी जो है हो सकता है कि इसकी वजह से भी ये प्रॉब्लम आ जाती है, या फिर हो सकता है कि इसमें कोई अदर इश्यू हो, ये जो है फेसबुक टीम के वॉयलेशन करता हो, इसकी वजह से सॉन्ग को रिमूव कर दिया, या फिर कुछ और प्रॉब्लम की वजह से प्रॉब्लम आ रही है। तो आपको करना क्या चाहिए कि जो भी म्यूजिक है इसमें दिखा रहा है राइट चेंज और अदर इश्यू, या तो जो है म्यूजिक को जो है चेंज कर दे या फिर जो है और अदर इश्यू। तो आपको क्या करना चाहिए कि सामने वाले पर्सन को बोलना चाहिए कि आपने जो भी म्यूजिक लगाया था जिस वीडियो में उसमें जो है इस तरह की प्रॉब्लम आ रही है, तो वो जो है उसमें जो है या तो म्यूजिक को चेंज कर सकते हैं या फिर डिलीट करके दोबारा म्यूजिक को लगा के और पोस्ट कर सकते हैं। या फिर अगर इसमें कोई अदर इशू आ रहा हो तो आपको एक बार फेसबुक एप्लीकेशन के ऊपर लॉन्ग प्रेस करके एप्लीकेशन इन्फो में आना है, स्टोरेज इसको क्लिक है और मैनेज स्पेस करके और इसका फोर्स स्टॉप कर देना चाहिए। एक बार अपडेट करके और जैसे फेसबुक आईडी को लॉगिन करके देखेंगे, इसके बाद ये वाली प्रॉब्लम नहीं आएगी और आप आसानी से जो है म्यूजिक में जो आवाज़ नहीं आ रही थी वो ठीक कर पाएंगे। इस तरह से इस प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं। तो अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को प्रेस कर देना। थैंक यू वॉचिंग इन दिस वीडियो।